जब रमज़ान का महीना आता है तो आसमानों से आवाज़ आती है, या बाग़िल खैर, ए खैर के चाहने वाले आगे बढ़, दिस इज़ योर चांस। पता नहीं कल मौका मिले ना मिले, आगे बढ़, अल्लाह ताला को मना लें। पता नहीं कितनी सांसें रह गई हैं, कितने लम्हात हैं, कितने दिन हैं। दिस इज़ योर चांस। यू नेवर नो कि कल हमने सुबह देखनी कि नहीं देखनी। या बाग़ी शर अक्सर, ए गुनाहगार अब तो रुक जा। What else you are waiting for? कौन से मौजज़े का इंतज़ार कर रहे हो? अल्लाह ताला ने तुझे बख्शने के लिए जो भी एवेन्यूज़ से तेरे सामने रख दी, अपने आप को बख्शवा ले, अल्लाह ताला को मनवा ले और गुनाह से रुक।